मोटर अगर सेल की खसर खसर की आवाज़ करती है तो आपको कुछ नहीं करना है, ये खोल के रिपेयर करना है। उसमें पीछे के हिस्से पे ग्रीस लगाना है जहाँ पर अभी है स्टेप, ठीक है। इसके बाद हम पूरी वीडियो को खोल खाल के सफाई करके आपको दिखाते हैं, और दिखाने के बाद ऐसी वीडियो में हमारे साथ बने रहें, क्योंकि हम आपको नई नई एक वीडियो बनाएंगे, नई नई फील्ड की एक एक चीज़ आपको समझाएंगे किस तरीके से क्या होता है। इसको पूरा तरह से साफ़ करके कपड़े से पोंछ पाछ के रख देना है। उसके बाद यहाँ पर जो है पीछे नीचे जहाँ पीतल का बुश है वहाँ पर हल्का सा ग्रीस लगा के मोटर को बंद करना। फाइनली इसकी सेल्फ की आवाज़ बंद हो चुकी है। हम आपको चाबी ऑन करके दिखाते हैं, सेल्फ भी मार के दिखाते हैं। एकदम साइलेंट है, क्लियर आवाज़ आ रही है।